आज देखने वाले हम कि बुग्गी नाम का पक्षी कितने दिन में बड़ा हो जाता है। तो भाई देख सकते हो 1 दिन में कितना बड़ा है, भाई 2 दिन में कितना बड़ा है, और भाई 5 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, ये 10 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, 15 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, उसके बाद 20 दिन में कितना बड़ा हो चुका है ये, उसके बाद 25 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, उसके बाद 30 दिन में भाई, फिर 31 दिन में कितना बड़ा हो चुका है। भाई देख सकते हो 32 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, भाई उसके दिन 35 दिन में कितना बड़ा हो चुका है, उसके दिन भाई 36 दिन में तो भाई पूरा बड़ा हो चुका है। मतलब 36 दिन में ये पूरा बड़ा हो जाता है भाई बुग्गी पक्षी। सभी लोग सब्सक्राइब कर देना भाई।